नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल रीडिंग लवर्स पर। दोस्तों आज की जो वीडियो इसमें हम बात करने वाले हैं, ये जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जो है इनके द्वारा जो सूचना सहायक के लिए जो एग्ज़ाम लिया गया था, तो जो यहाँ पर कैंडिडेट पास हुए हैं उनके आगे जो है फिर कंप्यूटर टेस्ट होगा। तो उसका जो रिजल्ट है यहाँ पर आ चुका है, क्योंकि जो कैंडिडेट यहाँ पर पास हुए हैं आगे उनका जो सेकंड जो एग्ज़ाम है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, तो वो जो है यहाँ पर लिया जाएगा। तो ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, सूचना सहायक इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट सीधी भर्ती थी 2023 की 78 टंकन गति परीक्षण हेतु परिणाम, जो आगे कंप्यूटर बेस्ड जो टेस्ट होगा कि बोर्ड के द्वारा राजस्थान कंप्यूटर राज्य एवं अधीनस्थ सेवा नियम 1992 यथा संशोधित एवं राजस्थान अनुसूचित क्षेत्र अधीनस्थ मंत्रालय एवं चतुर्थ श्रेणी सेवा भर्ती एवं सेवा के अन्य शर्ती नियम 2014 के अंतर्गत सूचना सहायक इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट सीधी भर्ती 2023 के गैर अनुसूचित क्षेत्र के 3062 एवं अनुसूचित क्षेत्र के 353 कुल 3415 पदों पर भर्ती हेतु संबंधित विभाग से अर्थना प्राप्त होने पर विज्ञापन संख्या 123 दिनांक 16/1/23 जारी कर निर्धारित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए थे। और इस भर्ती परीक्षा का जो आयोजन है ये 21/1/24 को किया गया था। अब जो यहाँ पर कैंडिडेट जो पास हुए हैं उनका आगे जो द्वितीय परीक्षा है टंकन गति, तो कंप्यूटर वाला जो एग्ज़ाम है वो आगे फिर इनका होगा। तो जो कैंडिडेट यहाँ पर आप पास हुए हैं वो अपने रोल नंबर यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो गैर अनुसूचित क्षेत्र के जो रोल नंबर है यहाँ पर ये दिए गए हैं, तो रोल नंबर आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। 22 पेज में जो है यहाँ पर रिजल्ट जारी हुआ है और इसके साथ ही जो कट ऑफ मार्क्स कितने गए हैं वो भी जो आप यहाँ पर इसमें देख पाएंगे। तो ये रिजल्ट यहाँ पर अभी हाल ही में जारी हुआ है। तो बहुत सारे कैंडिडेट हैं यहाँ पर जो इसमें पास हुए हैं, आगे इनकी परीक्षा होगी। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें, और ये यहाँ पर इनके कट ऑफ मार्क्स आ चुके हैं NTSP। तो जनरल के देख सकते हैं यहाँ पर 73.2044 तक जो है कट ऑफ गई है। इसी तरीके से जनरल EWS SC ST OBC MBC और SCH है। और इसके साथ ही फिर यहाँ पर जो अनुसूचित क्षेत्र के जो रोल नंबर हैं वे भी आप यहाँ पर इसमें चेक कर सकते हैं। तो अपने रोल नंबर आप देख लीजिएगा यहाँ पर। तो ये रिजल्ट यहाँ पर आ चुका है। और इसके साथ ही जो TSP के कट ऑफ मार्क्स है वो भी आप देख सकते हैं, ये जनरल के हैं 64.3353। इसके साथ ही SC ST और ये जो अन्य हैं। और कुछ जो क्वेश्चन है जो यहाँ पर डिलीट हुए थे वो भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर सेट दिए गए हैं, साथ में सीरीज क्वेश्चन हैं और साथ में जो डिलीट हुए क्वेश्चन हैं वह भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही जो कुछ यहाँ पर फार्मूला लगाया गया था, तो नॉर्मलाइजेशन जो अब होती है, तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके साथ ही जैसे OMR सीट है उसमें 10% जो गोले कार्य करने जरूरी होते हैं, तो अगर कोई कैंडिडेट ऐसा नहीं करता है तो उसका कैंडिडेचर रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो इसी प्रकार से यहाँ पर जो है इसमें 10% ऐसे कैंडिडेट थे जिन्होंने यहाँ पर जो गोले जाग काले नहीं किए थे। तो ये 499 कैंडिडेट है जिनको यहाँ पर रिजेक्ट किया गया है। तो 10% से अधिक जो गोले काले करने होते हैं, अगर ऐसा कोई नहीं करता है तो उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो ऐसे ही यहाँ पर 499 कैंडिडेट है। और मास्टर प्रश्न पत्र प्रश्न संख्या 50 के संबंध में की गई आपत्तियों के साथ समलग्न संख्या के रूप में अपलोड किए गए साक्ष्य के मूल कंटेंट ओरिजिनल टेक्स्ट में कोट रचना करके अपलोड करने वाले अभ्यर्थी जिनके द्वारा नोटिस को जवाब नहीं दिया गया है, उन 41 अभ्यर्थियों का परीक्षा परिणाम भी यहाँ पर रोका गया है। तो ये आप देख सकते हैं बाकी। और यहाँ पर रिजल्ट और अन्य महत्वपूर्ण अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आप हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हम वहाँ पर भी महत्वपूर्ण अपडेट डालते रहते हैं। इसके अलावा आप हमारा जो फेसबुक पेज है एग्जाम पॉइंट के नाम से इसे भी फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों हमारे साथ अंत तक बनाने के लिए धन्यवाद।